अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, भरे हुए करेलों की बहुत ही मज़ेदार, यूनिक और बहुत ही इजी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे आप बनाएंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। तो अपनी रेसिपी की तरफ, तो व्यूअर्स ये रेसिपी इतनी मज़ेदार रेसिपी है, छोटे छोटे करेलों के साथ हमने बनाई है, बहुत ही कम इंग्रीडिएंट्स के साथ बनेगी और बिल्कुल जनरल जो घर में सब चीज़ें मौजूद होती हैं उन्हीं चीज़ों से हम इन्हें बनाएंगे। लेकिन ये बस व्यूअर्स मैंने थोड़े से ना छोटे छोटे करेले इसके लिए सिलेक्ट किए थे, मुझे बहुत ही मज़े के लगते हैं छोटे करेलों के साथ। लेकिन व्यूअर्स आप चाहें तो इसको बड़े करेले भी ले सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि छोटे ही हों, लेकिन बड़ों में भी मीडियम साइज़ हो, बहुत ज़्यादा बड़ा आपने साइज़ नहीं लेना। जैसे ये साइज़ है ना, बस इससे ज़्यादा बड़ा साइज़ आपने नहीं लेना, वो भी इतना मसाला हो जाता है उसमें मज़ा नहीं आता। 7 इंग्रीडिएंट्स जो हमने लेने हैं उसमें थोड़ा सा हमने धनिया लेना है, डंठल के साथ लेना है, 4-5 हरी मिर्चें लेनी है, लहसुन आपके सामने है, 1 पीस अदरक का लेना है। ठीक है, उसके बाद हमने क्या करना है, इन तमाम के तमाम पीसेस को यानी कि इनके बीज निकालने करेलों में से, तो हमने इनमें कट लगाना है। कट लगाने के बाद फिर आराम से हम इसके ना ये थोड़े से छुरी या चम्मच से थोड़ा सा सपोर्ट करके ना हम इसके तमाम के तमाम बीजों को निकाल लेंगे। तो ये बीज निकालना इसलिए ज़रूरी है व्यूअर्स, अगर तो बीज आपके सॉफ्ट है ना तो ठीक है, लेकिन ये छोटा करेला जो होता है ना इसका बीज सॉफ्ट नहीं होता, इसके बीज मोस्टली मोटे मोटे सख्त बीज ही होते हैं, तो ये हमारे लिए बेकार है, इसलिए हम ये नहीं डालेंगे। ये देखें कितना हॉलो, कितनी ज़्यादा इसके अंदर जगह है, छोटा सा करेला है बधाई के देखने में। इसी तरह से हमने 1 बाय 1 तमाम करेलों को अच्छी तरह से हमने इनको कट लगाना है। अच्छा व्यूअर्स, हमने इनको खुरचना नहीं है, हमने इनको पील नहीं करना कि जी हम इसको पील करके और बिल्कुल ही सब कुछ उतार दें। इसकी जो फ़ायदे हैं व्यूअर्स, के छिलके के अंदर बहुत फ़ायदे होते हैं। यूजुअली हम बनाते हैं ना पूरा छिलका उतार के करेले को बिल्कुल बेकार कर देते हैं, हम इसका छिलका भी नहीं उतार रहे और ये मोटे मोटे बीज से हमने साइड पर डाल दिया। अब बारी आती है इसके मसालों की। तो मसाले नहायत सिंपल हैं। इसमें मेथी दाना लिया है 1 टीस्पून मैंने राई लिया है, और मसाला बनाने के लिए व्यूअर्स मैंने 2 टेबलस्पून सौंफ लिए है और 2 ही टेबलस्पून मैंने इसके अंदर लिया है धनिए का, साबुत धनिया। तो इसको हमने क्या करना है व्यूअर्स, हमने इसको अच्छे से पीस लेना है, मिक्सी के जार में मैं इसको पीस लूँगी। अच्छा उसके बाद हमने क्या करना है, ये देखिए पीस लिया ना हमने, साथ ही मैंने उसी मिक्सी के अंदर 3 मोटे मोटे यानी कि इमलियों का ना जो पल्प होता है ना, गाढ़ा पल्प लेना है, और आपने 3 टेबलस्पून पल्प लेना है। उस 3 टेबलस्पून पल्प को लेने का मकसद ये है कि ये जो इंग्रेडिएंट चारों आपको नज़र आ रहे हैं इन्हें हमने पीसना है, तो हमें कुछ थोड़ा सा मतलब ऐसी चीज़ चाहिए लिक्विड के जिसके अंदर ये अच्छे से मिक्स हो जाए। साथ ही हम इसके अंदर ऑयल डालेंगे ताकि जो कुछ हमने पीसना है ना व्यूअर्स, तो ईजिली पिस जाए, उसकी पेस्ट बन जाए, तो इसलिए हमने ऑयल डाला है। अच्छा मैंने इसके अंदर सरसों के तेल से बना रही हूँ, आप जो भी ऑयल डालते हैं जिसमें भी आप पका रहे हैं कुकिंग ऑयल, उसे ही आपने डाल के इसको पीस लीजिएगा। अब ये पीस किया, अब इस पेस्ट को हमने अपने पहले ग्राउंड किए हुए मसालों के अंदर डाल लिया है, जो पहले हमने पीसे थे ना, मेथी और राई और साबुत धनिया सौंफ, उसके साथ हमने इसको मिक्स करना है। और उसके बाद हम इसके अंदर जो दूसरे इंग्रेडिएंट्स हैं वो भी डालेंगे। व्यूअर्स एक बार अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि इसमें मज़ीद हमें कितनी क्वांटिटी में कौन सी चीज़ डालनी है। वैसे तो ये इतना अच्छा इसका मतलब कि कंसिस्टेंसी होती है कि इजीली ये फिल हो जाता है। अब हमने इसके अंदर वही नॉर्मल मसाले जो होते हैं, हल्दी, नमक, उसके बाद हमने इसके अंदर थोड़ी सी कुटी मिर्च डाल दी है। व्यूअर्स हल्दी आपने कम डालनी है, बस 1/2 टीस्पून डालिएगा। कुटी मिर्च के बाद व्यूअर्स हमने इसके अंदर धनिया डाल देना है, 1 टेबलस्पून या 1.5 टेबलस्पून बस काफ़ी है। मसाला बनाने के लिए विभिन्न चीज़ों की ज़रूरत होती है। साथ हमने 1 टेबलस्पून सुरख मिर्च डाली। अच्छा अब 1 टेबलस्पून सुरख मिर्च, 1/2 टीस्पून साबुत मिर्च, ये चीज़ें ऐसी हैं कि आपने अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग डालनी है। तेज़ ना हो जाए, मिर्चें ज़्यादा हो जाए तो फिर इसका कोई हल सोल्यूशन नज़र नहीं आता, ये अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। आखिर में हमने 1 टीस्पून इसके अंदर डाला है टाटरी, यानी कि खटाई की। हमने इसमें 3 चीज़ें डाली, पहले राई दाना डाला था, उसके बाद इमली के 3 टेबलस्पून डाले, और अब हमने एट द एंड ये डाल दिया है। अब इसको हमने भरना है। अच्छा व्यूअर्स आप टाटरी ना डालना चाहें तो लेमन भी डाल सकते हैं, लेमन का डाल लीजिएगा। आप देखें इसके अंदर कितना छोटा सा करेला है और मैंने इसे कितना हैवी मैं इसे भर रही हूँ। आप देखें बिल्कुल फुल कर लिया है। उसकी वजह क्या है व्यूअर्स, मैं चाहूँ तो इसके अंदर 1 चम्मच डाल के भी इनको फ्राई कर सकते हो, वो भी बहुत अच्छे मज़ेदार लगते हैं। लेकिन मैं चाह रही हूँ कि जब ये फ्राई हो तो इसका जो ऑयल हो, उस ऑयल के अंदर थोड़ा सा क्रिस्पी सा मसाला है ना, जैसा तली हुई मिर्चों में आता है, वो बहुत अच्छा लगता है। इसलिए मैं इसको ओवर थोड़ा सा देखें आप भर रही हूँ। तो ये सारा मसाला इसके अंदर मैं एडजस्ट कर दूँगी, यानी इतनी माशाल्लाह इसकी पॉकेट्स के अंदर दम है कि सब कुछ आ जाएगा। आप ये देखिए सारे के सारे मैंने तैयार कर दिए करेले और अच्छे से इनको भर लिया। अब आ जाती है मज़ीद इनकी पेकिंग में हमने क्या करना है। अच्छा इसकी मेकिंग के लिए अब हमने क्या करना है व्यूअर्स, सबसे पहले हमने लेने हैं ऑयल लेना है। अच्छा ऑयल मैं ले रही हूँ उसके अंदर सरसों का व्यूअर्स, क्योंकि दूसरा जो भी ऑयल हम लेंगे ना उसका वो टेस्ट नहीं आता। अगर आपको सरसों के तेल की आदत नहीं तो बेशक आप दूसरा ऑयल ले लीजिए या घी ले लीजिए, वो आपकी अपनी चॉइस है। लेकिन मैं यहाँ पर सरसों का तेल ही लूँगी, वो भी खालिस। मैं खालिस सरसों का तेल लेकर आती हूँ, बहुत नफीस। तो ये देखिए अब ये तेल मैंने जब डाला है इसके अंदर तेल थोड़ा सा मैं ज़्यादा डालूंगी। उसके बाद मैंने इसके अंदर ना करेलों को 1 बाय 1 डालते जाना है। तो करेलों को इस तरह डालने से क्या होगा कि हल्के हल्के से ना इनमें क्रस्ट आ जाएगा, क्योंकि जाहिर सी बात है तेल को, अच्छा भी तेल को अच्छे से पहले आपने गर्म करना है धुआंधार, फिर उसकी स्पीड कम करके आपने करेले डालने। तो अगर आपने सरसों का तेल डाला है, अदरवाइज़ दूसरा ऑयल है तो उसे तो इतना गर्म करने की ज़रूरत नहीं होगी आपको। तो बस इस तरह से करने के बाद हमने क्या करना है, वो जो हमारे पास मिक्सी में थोड़ा सा मसाला लगा हुआ था ना, उसी के अंदर हमने थोड़ा पानी ऐड करके ना उस पानी को हम इस करेलों के ऊपर डालेंगे, क्योंकि व्यूअर्स हमने सिर्फ करेलों को फ्राई नहीं करना बल्कि हमें करेलों को गलाना भी है। इस वजह से ये देखिए अब ये पानी डाल दिया ना मैंने। अच्छा व्यूअर्स अब इसमें पानी हम डालेंगे 3 स्टेजेस में, क्योंकि हमने इसको गलाना है। पहले हमने 1 गिलास डाला, इसको बंद कर पकाने के लिए रख दिया ढक के। थोड़ी देर बाद निकाला, देखा जी पानी इसका बिल्कुल ड्राई हो गया है, तक मसाला भी थोड़ा सा बाहर आ गया, जो हम चाहते थे उसी तरह से आया हुआ है।
तो फिर हमने दोबारा से 1 गिलास पानी डाल के इसे फिर बिल्कुल ही दम की आँच पे रखना है। अच्छे से गलना व्यूअर इनका बहुत ज़रूरी है। अच्छा, फिर तीसरी बार दोबारा मैंने इसके अंदर आधा गिलास पानी डाली, तकरीबन कुल मिला के ना 2.5 गिलास इसमें पानी गया इन करेलों का। उलट पलट भी मैंने नहीं किया और सारा पानी एक साथ नहीं डालना व्यूअर। सारा पानी एक साथ डालेंगे तो फिर करेलों की ना कड़वाहट बहुत ज़्यादा इसके अंदर आ जाएगी ना, वो इतनी अच्छी लगती नहीं है। तो बस ये देखिए, अब ये करेले हमारे तैयार हैं। थोड़ा सा इसको हम क्रिस्प देंगे, यानी कि इसके मसाले के साथ कोट करेंगे। देखें कलर कितना फ़ाइन है, अच्छे से गल चुके हैं, सॉफ्ट हो गए हैं बिल्कुल ये, और ऐसे ही हम चाहते थे। अब हम आपको बताएंगे, अपने प्लेटर में रखेंगे तो आपको खुद पता चलेगा कि माशाल्लाह से इनकी लुक क्या है और मसाले की क्या खूबसूरत शक्ल आई है। तो ये देखिए, अब मैं इसको 1 बाय 1 इसी तरह से अपने प्लेटर के अंदर सेट कर रही हूँ। तो और उसके बाद भी जो मसाला बाकी मेरे पास फ्राई पैन में है, उस मसाले को भी मैं स्पैचुला से अच्छी तरह से साफ़ करके ऑयल वो जो मैं चाहती थी उसी तरह का मसाला। अब वीवर ये तमाम के तमाम करेले जो आप ये ना समझिएगा कि इसका सारा ही मसाला, सारा मसाला नहीं निकला, ये उसी तरह से मसाले से भरे हुए हैं। सिर्फ ये जो एक्सेस मसाला था जो हमें नज़र आ रहा था वो मसाला सिर्फ निकला, और ये मसाला बहुत अच्छा लगता है वीवर। आपने भी ना इसी तरह भर भर के खूब अच्छे से मसाला डालना है करेलों के अंदर। तो ये देखिए, हमारे करेले इतने माशाल्लाह से प्यारे नफीस तैयार हैं, और ये इनका क्रिस्पी क्रिस्पी जो कोटेड मसाला है, इसका एक अलग ही टेस्ट है। अभी मैं आपको रोटी के साथ बताऊंगी कि क्या लग रहा है इसका जायका, कैसा बना है ये। तो फिर आपको भी इंशाल्लाह जब आप देखेंगे तो आपका भी दिल चाहेगा कि आप भी बनाएं और फटाफट से बना के खाएं। थोड़ा सा मैंने मसाला भी निकाल लिया है इसका। बिल्कुल सेम ये रेसिपी हम हरी मिर्चों के साथ भी बना सकते हैं, लेकिन करेलों के साथ तो भाई ये बहुत ही गज़ब की मुझे लगी ना। मैंने फ़र्स्ट टाइम बनाई और बहुत अच्छी लगी सबको। अच्छा, इसमें देखिए, आप मैं आपको दिखा भी नहीं, देखिए अंदर तक मसाला इतना अच्छा सा भरा हुआ है कि कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं कि इतना मसाला निकल आया। ये देखिए करेला देख लें आप किस तरह गला है, कितने आराम से टूट रहा है। ऐसा ही होना चाहिए ना वीवर, ये ना हो कि हम करेलों को चक्कर में या उसको टाइम ना दें कि मसाले की वजह से। नहीं, मसाला जहाँ मर्जी चला जाए, पानी ड्राई होगा मसाला आपके पैन में ही होगा। बिलफर्ज करेले से निकल भी जाता तो आप थोड़ा सा अंदर डाल लीजिएगा अगर चाहें तो, अदरवाइज़ तो निकलता ही नहीं है वो। तो बस इसे ज़रूर बनाइएगा, मोस्ट रिकमेंडेड है, इस सीज़न की बेस्ट रेसिपी है। आप बनाएंगे आपको बहुत मज़ा आएगा। इजाज़त चाहती हूँ, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। चटपटे और भरे हुए करेले ज़रूर बनाइएगा, मुझे बताइएगा कैसे बने हैं, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। हमेशा शादो आबाद रहें, खुश इजाज़त चाहती हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ़ी अमानिल्लाह।